ये नथिया गली बाज़ार है। जब आप नथिया गली में आएँ तो ये मुकम्मल बाज़ार है, वहाँ से शुरू होता है पीछे से। तो ये सामने होटल है ताज महल, तो इसके साथ ही आपको ये सीढ़ियाँ नज़र आ रही होंगी। अगर आप सीढ़ियों से ऊपर जाएंगे ना तो ऊपर की तरफ पार्क है। आप यहाँ से ऊपर जाएंगे टॉप से ना, सीढ़ियाँ ऊपर चढ़ेंगे, आगे जगह में पूरा ट्रैक बना हुआ है, वहाँ से आप आगे निकल जाएंगे। आप पार्क की तरफ जा सकते हैं। नालाजार उस पार्क है वो एंड पे है। और इसके अलावा यहाँ ऊपर चर्च है, तो आप पैदल भी जा सकते हैं। अगर आप लोकल आ रहे हैं तो कोई मसला नहीं है, आप आ सकते हैं यहाँ पे। तो कुछ लोग सिर्फ बाज़ार से घूम के वापस चले जाते हैं, तो ये आपके लिए आसानी है। अगर आप सीढ़ियाँ चढ़ के जाएँ, पूरा पार्क घूमने के बाद आप नीचे वहाँ से आगे से उतर जाएंगे और काफ़ी आपको चीज़ें मिल जाएंगी ऊपर। मतलब बच्चों की एक्टिविटीज़ भी। पॉइंट जो होटल है वो भी ऊपर ही है, इसी रास्ते से आता है ऊपर टॉप पे। यहाँ से जाएँ। अल्लाह हाफ़िज़।